Good morning, my dear students. Welcome to the online class of English. Today I am going to start chapter Swami Sahajanand Saraswati. Swami Sahajanand Saraswati was born on 22nd February 1859 in Ghazipur, Uttar Pradesh of India. And he belonged to a Kshatriya Brahmin family and he was died on 26th June 1950. He started an organization, All India Kisan Sabha. He was a principal and significant leader of peasantry in Bihar. He was a brilliant intellectual and striking master of debate. He was gifted with the numerous qualities of mass leadership. He was a great social reformer as well as the politician. Okay? He was ascetic. Means he was very simple of the Deshmani order of Adi Sankarya Sampradaya as well as nationalist and peasant leader of India. Although he was born in Uttar Pradesh, his social and political activities centered in mostly in Bihar in initial days and gradually spread to the rest of India with the formation of All India Kisan Sabha. He set up an ashram in at Behta near Patna and carried out most of his work in later part of his life from there. And he was intellectual and prolific writer and social reformer and revolutionary, all rolled into one. And he started All India Kisan Sabha movement. The Kisan Sabha movement started in Bihar under the leadership of Swami Sahajanand Saraswati, who had formed in 1929 in Bihar provincial Kisan Sabha in order to mobilize peasant grievances against zamindari attacks on their occupancy rights, thus sparking the farmers' movement in India. All these radical developments in peasant farm culminated in the formation of All India Kisan Sabha at Lucknow session of the Indian National Congress in April 1936, with Swami Sahajanand Saraswati being elected as its first president. And after that, he started Kisan Manifesto. Kisan Manifesto, released on in August 1936, demanded abolition of abolition means end of the law of zamindari system and cancellation of rural levies. In October 1937, it adopted red flag as its banner. Till there, I have explained in my last lecture. And today, I am going to start from imprisonment. Imprisonment means jail, when he went to jail. On hearing Swami Sahajanand Saraswati's arrest during Quit India Movement. Jab Quit India Movement, kab chal raha tha Quit India Movement? In 1928, Lala Lajpat Rai ji ki death hui thi na. He was against the Great India Movement. वो उनके against जा रहे थे तो तब उनके ऊपर एक means बहुत means उनके ऊपर लाठी चार्ज हुआ था स्वामी एंड उनकी लाला लाजपत राय की डेथ हो गई थी तब वो किनका किनके अंगेंस्ट जा रहे थे क्विट इंडिया मूवमेंट के ठीक है तो क्विट इंडिया मूवमेंट कब शुरू कब आया था इंडिया में 1928 में ठीक है ऑन हियरिंग स्वामी सहजानंद सरस्वतीज अरेस्ट ड्यूरिंग क्विट इंडिया मूवमेंट नेताजी सुभाष चंद्र बोस एंड ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक इमीडिएटली डिसाइडेड टू ऑब्जर्व 28th अप्रैल एज ऑल इंडिया स्वामी सहजानंद डे 28th अप्रैल को उन्होंने कौन सा डे मनाने के लिए सोचा 28th अप्रैल एज ऑल इंडिया स्वामी सहजानंद डे ऑल इंडिया स्वामी सहजानंद डे कब होता है 28th अप्रैल को होता है ठीक है कब होता है ऑल इंडिया स्वामी सहजानंद डे ऑल इंडिया स्वामी सहजानंद डे कब होता है 28th अप्रैल को होता है ठीक है किसने डिक्लेयर किया था ये सुभाष चंद्र बोस जो नेताजी नोन एज नेताजी एंड एज वेल एज ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक जो है ठीक है इन्होंने मिलकर डिसाइड किया था कि 28th जो अप्रैल है इनको कैसे कौन से डे के मनाना है इनको मनाना है ऑल इंडिया स्वामी सहजानंद डे फॉर द पर्पस क्या पर्पस था द प्रोटेस्टिंग अगेंस्ट हिज इनकार्सरेशन इनकार्सरेशन क्या होता है इम्प्रिजनमेंट इम्प्रिजनमेंट मीन्स कैद
जब 28 अप्रैल को स्वामी जी को अरेस्ट कर लिया था, स्वामी जी को इम्प्रिजनमेंट मीन्स जेल में डाल दिया गया था, तो 28 अप्रैल जो उनको प्रोटेस्ट करने के लिए, उनको बचाने के लिए उन्होंने क्या किया कि 28 अप्रैल जो है वो उनका डे रख दिया उन्होंने, ऑल इंडिया स्वामी सहजानंद डे, ठीक है, एज अ फिटिंग रिप्लाई टू द ब्रिटिश गवर्नमेंट, ठीक है, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट उनको एक रिप्लाई देने के लिए, कि ब्रिटिश गवर्नमेंट के अगेंस्ट बोलने के लिए उन्होंने जो स्वामी सहजानंद जी के लिए, कि स्वामी सहजानंद जी की सपोर्ट करने के लिए, ब्रिटिश जो गवर्नमेंट है उनके अगेंस्ट शो करने के लिए अपना उन्होंने डे रखा था 28 अप्रैल, ऑल इंडिया स्वामी सहजानंद डे, इन दी सपोर्ट ऑफ स्वामी जी, ठीक है। नेक्स्ट वन इज गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैज पोस्टल स्टैम्प। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैज इशूड अ कॉमेमोरेट स्टैम्प। कॉमेमोरेट क्या होता है? सर्विंग टू मेमोरी ऑफ समवन, ठीक है, स्वामी सहजानंद सरस्वती को मीन्स उनकी याद में उन्होंने एक स्टैम्प बनाई थी, स्वामी सहजानंद सरस्वती जी की याद में उन्होंने एक स्टैम्प बनाई थी, पोस्टल स्टैम्प, जो पोस्ट ऑफिस की टिक्स होती है ना, स्वामी जी की पिक्चर लग के वो टिक्स बनवाई थी उन्होंने। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैज इशूड, जो इंडियन गवर्नमेंट है उन्होंने इशू किया था कॉमेमोरेटिव मीन्स उनकी याद में, इन सर्विंग टू मेमोरी ऑफ समवन, स्टैम्प इन मेमोरी ऑफ स्वामी सहजानंद सरस्वती, उनकी याद में एक स्टैम्प बनाई थी, एंड स्टैम्प वाज ऑफिशियली रिलीज्ड ऑन 26 जून 2000। जिस स्टैम्प कब रिलीज हुई थी? 26 जून 2000, ठीक है, ऑफिशियली ये स्टैम्प रिलीज हुई थी 26 जून 2000 बाय द रामविलास पासवान एंड देन मिनिस्टर ऑफ कम्युनिकेशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, स्वामी जो है सॉरी रामविलास पासवान। रामविलास पासवान कौन थे? एट दैट टाइम मिनिस्टर ऑफ कम्युनिकेशन थे, एट दैट टाइम गवर्नमेंट के मिनिस्टर थे, मिनिस्टर ऑफ कम्युनिकेशन। इन्होंने इनकी याद में एक स्टैम्प बनवाई थी स्वामी सहजानंद सरस्वती की याद में। कब बनवाई थी? 20 कब रिलीज हुई थी ये स्टैम्प? 26 जून 2000, ठीक है, स्वामी सहजानंद की याद में स्टैम्प, पोस्टर, दिस इज दी पोस्टर स्टैम्प, ठीक है, उनकी याद में पोस्टर स्टैम्प बनाई थी। द इंडियन काउंसिल ऑफ एग्रीकल्चर एंड एग्रीकल्चर रिसर्च हैज एन अवार्ड नेम्ड स्वामी सहजानंद सरस्वती एक्सटेंशन साइंटिस्ट वर्कर अवार्ड इंस्टीट्यूट इन हिज ऑनर। उनकी याद में एक जो इंडियन काउंसिल ऑफ एग्रीकल्चर रिसर्च है, जो इंडियन काउंसिल ऑफ एग्रीकल्चर रिसर्च जो है, उन्होंने एक अवार्ड रखा था उनके नेम पे। क्या अवार्ड रखा था? स्वामी सहजानंद सरस्वती एक्सटेंशन साइंटिस्ट एंड वर्कर अवार्ड इंस्टीट्यूटेड इन हिज ऑनर। उनकी उनको ऑनर करने के लिए जो लोगों को, जो साइंस एंड वर्कर्स को अवार्ड दिया जाता था, उनको स्वामी सहजानंद सरस्वती एक्सटेंशन साइंटिस्ट वर्कर अवार्ड दिया जाता था, ठीक है, जो उस इंस्टीट्यूट में काम करने वाले वर्कर्स थे, ठीक है। इन 2001 अ 2 डे किसान महापंचायत वाज ऑर्गेनाइज्ड ऑन ओकेजन ऑफ 112th बर्थ एनिवर्सरी ऑफ स्वामी सहजानंद सरस्वती, ठीक है। जब स्वामी सहजानंद जी की 112th बर्थ एनिवर्सरी थी, जब 112th बर्थडे था स्वामी सहजानंद जी का, उस दिन एक 2 डे किसान महापंचायत वाज ऑर्गेनाइज्ड ऑर्गेनाइज, ठीक है, उनकी याद में एक 2 डेज किसान महापंचायत ऑर्गेनाइज की थी इन 2001 में। कब हुई थी? 2 डेज किसान महापंचायत कब ऑर्गेनाइज की थी? इन 2001 में, ठीक है। कौन सी बर्थ एनिवर्सरी थी स्वामी जी की? 112th बर्थ एनिवर्सरी थी स्वामी सहजानंद जी की, ठीक है। एंड बीन इनॉग्रेटेड रविंद्र भवन बाय देन स्टेट असेंबली स्पीकर सदानंद सिंह एंड अटेंडेड अमंग अदर बाय रामा पायलट, वाइफ ऑफ राजेश पायलट, ओ पी केजरीवाल एंड देन डायरेक्टर ऑफ नेहरू मेमोरियल म्यूजियम एंड लाइब्रेरी न्यू दिल्ली, मेडिकल एजुकेशन मिनिस्टर शकील अहमद, रजिस्ट्रेशन मिनिस्टर विजय शंकर दुबई एंड फॉर्मर असेंबली स्पीकर राधानंदन झा, बिहार गवर्नर आर एस गरोई,
रिलीज्ड अ बुक ऑन द लाइफ ऑफ स्वामी सहजानंद सरस्वती। ठीक है, जब 112th बर्थ एनिवर्सरी थी इसने, उस टाइम पे कौन कौन से लीडर्स वहां पे पहुंचे थे। एक तो सबसे पहले रविंद्र भवन की इनॉग्रेशन हुई थी उस दिन। दूसरा, उस टाइम पे कौन कौन से पर्सन आए थे, सदानंद सिंह। सदानंद सिंह कौन थे, स्टेट असेंबली स्पीकर थे एट दैट टाइम, स्टेट असेंबली स्पीकर थे सदानंद सिंह। ठीक है, दूसरा कौन था, रामा पायलट। रामा पायलट कौन है, वाइफ ऑफ राजेश पायलट। ओपी केजरीवाल थे। ओपी केजरीवाल कौन थे, डायरेक्टर ऑफ नेहरू मेमोरियल म्यूजियम एंड लाइब्रेरी न्यू दिल्ली। एंड नेक्स्ट कौन से, कौन आया था, मेडिकल एजुकेशन मिनिस्टर शकील अहमद। थर्ड पर्सन, नेक्स्ट पर्सन कौन था, रजिस्ट्रेशन मिनिस्टर विजय शंकर दुबई। विजय शंकर दुबई कौन थे, फॉर्मर कौन थे, मेडिकल एजुकेशन मिनिस्टर थे। ठीक है, नेक्स्ट वन फॉर्मर असेंबली स्पीकर आई थी। फॉर्मर असेंबली स्पीकर कौन थे एट दैट टाइम, राधा नंदन झा। एंड उनकी मेमोरी में बिहार गवर्नर आर एस गरोई एट दैट टाइम बिहार के गवर्नर थे। ठीक है, रिलीज द बुक ऑन द लाइफ ऑफ स्वामी सहजानंद सरस्वती। उन्होंने एक बुक रिलीज की थी स्वामी सहजानंद की याद में, उनकी लाइफ पे। ठीक है, द आर्किटेक्ट ऑफ फार्मर्स मूवमेंट, बुक का नेम क्या है, द आर्किटेक्ट ऑफ फार्मर्स मूवमेंट। स्वामी सहजानंद की लाइफ पे बुक किसने लिखी थी, स्वामी सहजानंद की लाइफ पे बुक जो लिखी थी किसने लिखी थी, बिहार गवर्नर आर एस ग्रोई। बिहार गवर्नर आर एस ग्रोई। ठीक है, किनकी लाइफ पे लिखी थी, स्वामी सहजानंद सरस्वती पे। बुक का नेम क्या था, द आर्किटेक्ट ऑफ फार्मर्स मूवमेंट। द आर्किटेक्ट ऑफ फार्मर्स मूवमेंट कौन, किसकी याद में लिखी गई है, स्वामी सहजानंद सरस्वती की। किसने लिखी है, आर एस ग्रोई में। आर एस ग्रोई कौन है, बिहार के जो एक्स गवर्नर है। फॉर्मर मिनिस्टर ऑफ रेलवे, प्रेसिडेंट ऑफ राष्ट्रीय जनता दल एंड फॉर्मर चीफ मिनिस्टर ऑफ बिहार लालू प्रसाद यादव है प्रॉमिस्ड वे वैक इन 2003 टू इरेक्ट लाइफ साइज स्टैचू ऑफ स्वामी जी एट पटना, एग्जॉर्टिंग दैट द बीजेपी शुड हैव इंस्टॉल्ड इज पोर्ट्रेट इन पार्लियामेंट। ठीक है, जो लालू प्रसाद यादव है, जो लालू प्रसाद यादव कौन है, चीफ मिनिस्टर ऑफ बिहार, एक्स चीफ मिनिस्टर ऑफ बिहार एंड ही वॉज द प्रेजिडेंट ऑफ राष्ट्रीय जनता दल एंड ही वॉज द एक्स मिनिस्टर ऑफ रेलवे। ही प्रोमिस्ड, उन्होंने क्या प्रोमिस किया था कि द बीजेपी शुड हैव इंस्टॉल्ड हिज पोर्ट्रेट इन पार्लियामेंट। ठीक है, पार्लियामेंट में भी उनकी याद में एक पोर्ट्रेट वो बनाएगी। आई होप यू ऑल अंडरस्टैंड द लेसन स्वामी सहजानंद सरस्वती वेरी केयरफुली। थैंक्स, हैव अ नाइस डे।